us to come together so we can spend some time in meditating on the Word of God and also in prayers. If there will be any prayer requests, when we come to the end of this meeting, then you can write down those prayer requests on the chat page, please, if there are any prayer requests, and we will remember those brothers and sisters in prayers. And even if there are no special prayer requests, still we will request Lord. Always, we always have prayer requests to the Lord. Even if there are no special prayer requests, we always have prayer requests. We also have thanksgiving for whatever Lord has done. Like we are having a thanksgiving for our sister Shakuntala, who has, God has healed her after the major surgery, and she is perfectly okay now, and she is also in this meeting. And we also pray for the church in Nepal, in Barwa, and also in Kathmandu, Brother Isukarki, Brother Harikatka, and other brethren also, Brother Lukram, and all other brethren, and Brother Krishna, Krishna's family. We pray for everybody. You know, we are all children of God, and God deals with us in special ways. So we thank God for this, and we will remember any special prayers towards the end of the meeting. मीटिंग के आखिर में अगर कोई स्पेशल रिक्वेस्ट होंगी, हम प्रार्थना करेंगे और उनको ध्यान रखेंगे और धन्यवाद की प्रार्थना भी करेंगे. प्रभु ने चंगाई दी है सिस्टर शकुंतला को मेजर ऑपरेशन के बाद, और भी कई चीजों के लिए हमारे बीच में जो भाई बहन है उनकी जो भी जरूरत है, कोई और दिक्कत है, कोई परेशानियां है, सबके लिए प्रभु हम सब प्रभु से हम प्रार्थना में याद रखते हैं सबको. और अब हम प्रभु का वचन की तरफ अपना ध्यान लगाएंगे, एंड बाय ग्रेस ऑफ गॉड वी विल हैव सम मेडिटेशन ऑन द वर्ड ऑफ गॉड, एंड ब्रदर जसविंदर विल बी डूइंग द ट्रांसलेशन इन हिंदी. ब्रदर जसविंदर, आर यू रेडी फॉर द ट्रांसलेशन ब्रदर? यस ब्रदर, आई एम रेडी. And also you are able to record? Yes, everything is ready, brother. Okay. God bless you. God bless you, brother. So that those who could not join, they can receive the recording in both languages. Yeah. So we will do a short prayer here before we start the Word of God. Can we just bow our heads for in a short prayer? Dear Lord, we thank you for this special time that you have given us, Lord. Dear Lord, our hearts are overwhelmed with joy and thankfulness that you have loved us and you have healed us and you have restored us in many things, not only physically but in our spiritual life. Lord, you have granted us our salvation. You have given us the faith, you have given us the promises, and you have given us the faith to believe those promises. So when we believe those promises, Lord, then those promises get manifested and declared in our life, and we can experience them, Lord. Lord God, at this time, when we come and present ourselves, we submit ourselves at thy throne to meditate on your word. Lord, it should not be the person who speaks, but Lord, you are using the lips of the person who is translating or is speaking, so that Lord, nothing should be done without the guidance and leading of the Holy Spirit. We want to do all things in reverence and in full respect for the glory of the name of our Lord. And Lord, we also give you thanksgiving for all things you have done in our life, and you are leading us every day in our life and preparing us in these difficult times where the world is going through very, very difficult times, Lord. You are leading us and granting us thy grace and giving us thy revelation day by day and helping in our life so that we should be found faithful until your arrival, Lord.
In the name of Lord Jesus Christ, we hand over this time and this meeting in your hand. In Jesus' holy name we have prayed. Amen. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. We have a few scriptures here that we would like to read this this day, this afternoon, or this day. हमारे पास आज कुछ लिखते हैं, प्रभु का कलाम है, वचन है पढ़ने के लिए आज शाम की सभा में, शाम की सभा के लिए. आमीन. We know that when we talk about word of God, when we read word of God, and when we hear word of God, it is not to be mixed up with the human wisdom. हम जानते हैं कि जब हम प्रभु के कलाम की बात करते हैं, हम प्रभु का कलाम पढ़ते हैं और प्रभु का कलाम सुनाते हैं, तो तब हमारी इंसानी बुद्धि, हमारी इंसानी समझ के मुताबिक वो नहीं होता. हमें Because if we depend on the human wisdom, we can be distracted and we can go in a wrong direction. हम जानते हैं कि अगर हम अपनी इंसानी बुद्धि, इंसानी समझ से इस कलाम को समझने की कोशिश करेंगे तो हम इसे गलत दिशा में ले जाएंगे और हम भटक सकते हैं. We know, even though the men of God, the servants of God have spoken, they have not spoken by their own wisdom, they have not spoken by their own mind. हम जानते हैं कि प्रभु परमेश्वर के जो सेवक और जो दास हुए हैं, उन्होंने भी ये कलाम जो है अपनी अपनी अकल, अपनी समझ, अपनी बुद्धि के द्वारा ये नहीं लिखा हुआ. The record of many apostles and prophets which is registered in the Holy Bible is by the inspiration of the Holy Spirit. परमेश्वर के सभी दासों और सेवकों का जो बाइबल में जिक्र आया है, उन सभी सेवकों और दासों ने परमेश्वर के पवित्र आत्मा से प्रेरित होकर ये कलाम लिखा है. No one has spoken their own mind. किसी भी दास सेवक ने अपनी बुद्धि के द्वारा इस कलाम का प्रचार नहीं किया. Because very many people in the Old and the New Testament were called by God to write the scriptures by the inspiration and movement of Holy Ghost. बहुत सारे पुराने नियम के सेवक, दास, नबी और नए नियम के सेवक जो है, उन सभी सेवकों ने, दासों ने परमेश्वर के पवित्र आत्मा की अगुवाई में कलाम पाकर ये कलाम का प्रचार किया. We know this scriptures were written, spread out in hundreds of years. और हम जानते हैं कि जो हमारे हमारे पास कलाम है खुदा का, वो बहुत सालों पहले लिखा गया है. And it was written by almost 40 writers between Old and the New Testament period. हम जानते हैं कि पुराना नियम और नया नियम जो है, वो प्रभु के 40 दासों के द्वारा लिखवाया गया है. And we know that our foundation, our faith of our foundation faith is based on the apostles and the prophets. हम जानते हैं, हम हमारे ईमान का अकीदा, हमारे सभी के ईमान, विश्वास जो है, वो नबी और चेलों की तालीम के ऊपर टिका हुआ है. Because they are in harmony, they are in perfect harmony. क्योंकि उनके पास संपूर्ण संपूर्ण ज्ञान प्रकाश था. There was no private language or private interpretation or private wisdom that was involved. उनके अपनी बुद्धि और अपनी समझ और उनका अपना वचन नहीं था जो उन्होंने देखा और लिखा है. Today we see that people in the churches, they have got their private wisdom and private teaching and private interpretation involved along with the Bible. हम जानते हैं कि आज कलीसियाओं में, चर्चों में क्या पाया जाता है कि बहुत सारे सेवक, दास जो हैं, वो अपना ही विचार, अपने नियम, अपने कानून जो है, बाइबल उठाकर प्रचार करते हैं. There are so many institutions and Bible colleges and seminaries which are operating for the sake of training the people to become pastors and religious servants. हम जानते हैं कि बहुत सारे दुनिया में बाइबल कॉलेज, स्कूल हैं, जो कि लोगों को पास्टर का और
पास्टर की ट्रेनिंग देते हैं, सर्टिफिकेट देते हैं, शिक्षा देते हैं बाइबल की अपने कॉलेजों में. It should have been very nice if these institutions and these colleges were all in harmony with the word of God. और हम देखते हैं कि ये सभी कॉलेज जो है ये परमेश्वर का वचन बाइबल लेके ही दावा करते हैं कि परमेश्वर के वचन की ही शिक्षा दी जा रही है. Although they claim to be, but it is not so. सभी यही दावा कर रहे हैं कि हम परमेश्वर का वचन सिखा रहे हैं, लेकिन ये सच नहीं है. They all claim to be preaching seemingly. They will hold the same Bible and talk about the same Jesus in all those colleges, in all those churches. सभी चर्चों वाले, सभी कॉलेज वाले यही दावा कर रहे हैं कि हम यही बाइबल का प्रचार कर रहे हैं और यही यीशु का, इसी यीशु का प्रचार कर रहे हैं. And if this was true, अगर ये सत्य है, why not they all speak and practice the same thing? तो फिर ये सभी लोग जो है एक ही बाइबल, एक ही विश्वास, एक ही ईमान और एक ही शिक्षा क्यों नहीं प्रचार कर रहे? It is a very general expression by the people. देखिए ये बहुत सारे लोगों की आम धारणा है. That well, everybody is different and everybody understands the things in different way. हर एक इंसान, हर एक व्यक्ति अलग अलग तरीके से ईमान रख रहा है, अलग अलग तरीके से विश्वास कर रहा है. This is the explanation what people give. और देखिए जब लोगों से पूछे और लोगों का जवाब अलग अलग इस तरीके से होता है. But see how sad it is, the people who make this explanation, they themselves don't know what they are talking about. दुख की बात ये है कि जो लोग इस कलाम को बताने का दावा करते हैं उन्हें खुद भी कलाम के बारे में पता नहीं होता. When we read the books of academics in our schools and colleges, जब अपने स्कूल और अपने कॉलेजों में जब ये किताबें पढ़ी हमने, where we read about science and geography and civics and politics, और जब हमने अपने स्कूल कॉलेजों में इतिहास की किताबें पढ़ी हैं, ज्योग्राफी की किताबें पढ़ी हैं, साइंस की किताबें पढ़ी हैं अलग अलग, and these days very commonly computers and IT. और देखिए वहाँ उन दिनों में ये कंप्यूटर आईटी जो है ये कोई आम नहीं थे. Now for these, even for these worldly books, the people say you must write the same thing what the other person is writing. देखिए ये दुनियावी ज्ञान, दुनियावी किताबों के ऊपर भी लोग यही कहते हैं कि जो एक मान रहा है वही दूसरे को भी वही मानना चाहिए जो दुनियावी. Because if they don't answer for a question in the same way, then one of them will fail who is writing in a different way. अगर दुनियावी किताबों में कोई सवाल है तो उसका उत्तर सभी के पास एक जैसा होना चाहिए. अगर एक जैसा नहीं है तो वो ठीक नहीं है. If 10 people attempting to a question, the answer is only one. अगर 10 लोगों को एक सवाल पूछा गया है तो 10 लोगों का उत्तर भी एक जैसा होना चाहिए. So what we want to understand here that even in the secular education it is not acceptable to have your own point of view. अब देखिए इससे क्या सीखने को मिलता है कि अगर दुनियावी तालीम जो है उसका सवाल सबका एक जैसा नहीं है तो रूहानी कैसे हम मान ले कि अलग अलग है. Although this education of this world is temporary. और देखिए हम ये भी जानते हैं कि ये दुनियावी तालीम ज्ञान जो है ये सदा नहीं रहेगा, ये खत्म हो जाएगा एक दिन. Education of this world is nothing to do with our salvation and eternal life. दुनियावी ज्ञान, दुनियावी पढ़ाई लिखाइयों का हमारे उद्धार से, हमारी मुक्ति से, हमारे रैप्चर से कोई लेना देना नहीं है. This is connected with our physical life and our 5 senses in this world. ये जो दुनियावी तालीम शिक्षाएं हैं इनका हमारे शरीर से, हमारे दुनियावी पढ़ाई लिखाई, दुनियावी जॉब से तक के लिए रिलेटेड है हमारा. These are not connected with God and our spiritual life. लेकिन ये परमेश्वर से, हमारे उद्धार से, स्वर्ग से रिश्ता नहीं रखती ये तालीमें. And how much care we take that we must not mix up anything in the answers and give the true answer. और देखिए हम दुनियावी तालीमों के ऊपर कितने सतर्क रहते हैं कि हमारा जवाब गलत नहीं होना चाहिए, हमारा जवाब मिलता होना चाहिए. We tally our answers and we ask those questions and answers in the classroom with our friends to make sure that we don't write differently. और हम देखिए दुनियावी सवाल का जवाब जो है बहुत सारे से पूछते हैं, बहुत सारा
खोज करते हैं, अपने साथ वाले दोस्तों से पूछते हैं कहीं हमारा जवाब गलत ना हो जाए दूसरों से। And we go through periodical tests in our schools and colleges to make sure that our training is going good. और देखिए final exam से पहले school college वाले हमारे कच्चे exam लेते हैं ताकि जांचते हैं कि किसी का सवाल जो है गलत जवाब गलत तो नहीं है, और जब तक सही नहीं हो जाता तब तक उसको पढ़ाते रहते हैं। So we are so much worried about the wisdom of this world. और देखिए वो दुनियावी समझ के लिए बुद्धि के लिए कितने कितने तत्पर हैं, भागते हैं। But imagine if how much careful we need to be for our spiritual information, for our spiritual knowledge and for information of going to heaven. और देखिए अब यही सोच के आप देखिए कि उतने स्वर्गीय स्वर्गीय हमारा ज्ञान, स्वर्गीय प्रकाश, स्वर्गीय जवाब हमारा कितना जरूरी है, जो हमारे उद्धार से जुड़ा हुआ है वो कितना सही होना चाहिए। When it comes to the information on the word of God and our faith and belief, we take it very casually. जब देखिए दुनियावी शिक्षा की बात आती है, ज्ञान की बात आती है, तो उसको बड़े हम आसानी से आराम से ले लेते हैं। This is the evidence that there are so many hundreds of churches. Type of churches in the world, and everybody is differing with each other in some or the other way. अब देखिए दुनिया में कितने कितने चर्च हैं और सबकी अलग अलग तलीमें हैं, हर किसी का अलग अलग प्रचार है और अलग हर एक चर्च अपने अलग अलग रास्ते पे चला हुआ है। And everybody claims to be correct. और हर एक यही दावा कर रहा है कि मैं ठीक हूँ। How can this information be trusted? अब देखिए अब ये कैसे ये सूचना को कैसे हम ठीक मान ले कि सभी ठीक हैं? This makes no sense. इसका मतलब कि ये कोई हजम होने वाली बात नहीं है। It does not mean that they are in majority, so they will be right. इसका मतलब ये नहीं है कि जहाँ बहुत ज्यादा भीड़ है एक जगह पे वो ठीक ही होगी हमेशा। Suppose there is a classroom of 40 students. मान लीजिए एक कक्षा में 40 40 स्टूडेंट है, 40 विद्यार्थी है, and they were all given the same question as a test. और उनको एक टेस्ट के रूप में 40 विद्यार्थियों को एक ही सवाल पूछा जाए, and 39 students answered to that question in their own way. 39 बच्चों ने जो जवाब लिखा है वो अपने अपने तरीके से लिखा है। और देखिए कुछ उसमें सहमत है, कुछ नहीं भी सहमत उससे। But there is one student who has written exactly as the answer should be. उनमें से एक ही विद्यार्थी ऐसा है जिसने बिल्कुल वही जवाब लिखा जो किताबों में सही जवाब है। As the book will say, this is the answer that person has written exactly like that. और देखिए किताब भी यही गवाही दे कि उस एक विद्यार्थी ने जो जवाब लिखा है वो ही सही है बिल्कुल। Now when it comes to analyzing the situation, और देखिए जब वो सभी एग्जाम को जांचने का समय आएगा, then nobody can make an argument that the majority of the children have written like this, so their majority must be accepted. तो देखिए इसके ऊपर कोई भी बहस नहीं करेगा कि जो 39 बच्चों ने जो लिखा है वो सही है और एक जो ने लिखा वो गलत है। Nobody can claim that, oh, because one person says he is right, so no, he cannot be right, because majority has written like this, they should be right. तो कोई व्यक्ति नहीं ये कह सकता कि हाँ भाई एक बच्चे के कहने से कैसे मान ले 39 जो है ये बात कह रहे हैं ये सही है 39 कह रहे हैं। Although this is physical and worldly education, and see how much argument comes. आप देखिए ये शारीरिक तालीम, शारीरिक पढ़ाई लिखाई, शारीरिक जवाब है जो देखिए कैसे लागू होता है। But what about the education? What about the information? What about the revelation of the word of God? परंतु रूहानी तालीम, रूहानी वचन, रूहानी प्रकाश के बारे में क्या है जो हमारा हमारे पास है? Our God, who is the creator of universe and he is the master of his word, how is he going to tolerate different education? हमारा प्रभु परमेश्वर सर्वशक्तिमान सारी सृष्टि को बनाने वाला परमेश्वर, वो फिर ये अलग अलग जवाब जो है कैसे पसंद करेगा, कैसे बर्दाश्त करेगा?
how will he tolerate that we handle his word in a very careless way? वो कह किस तरह ये बर्दाश्त करेगा कि हम उसका दुनियावी जो रूहानी प्रकाश है वो अलग अलग दिशाओं में ले रहे हैं और हल्के तरीके से ले रहे हैं. Even the, our human and worldly teacher, he is not perfect being a teacher, and he is our examiner also. Even when he is not perfect, he put the objection. और देखिए हालांकि हमारा दुनियावी अध्यापक दुनियावी हमारे पेपरों को चेक करने वाला भी जो है संपूर्ण नहीं है, उसमें भी कमी है. So how much perfection our heavenly Father expects when we study His word and when we follow His word and when we learn about His word? और देखिए जब हम अपने आत्मिक पिता का कलाम पढ़ रहे हैं सुनते हैं तो वो हमसे कितनी उम्मीद रखता है. That is why it is written in the book of Revelation before He closes His book, because the Scripture closes, He has given a warning in the last chapter of. देखिए जब इसीलिए हम जब प्रकाशित वाक्य को पढ़ते हैं तो प्रकाशित वाक्य की आखिरी आयत को जब पढ़ते हैं इससे पहले कि वो प्रभु परमेश्वर कलाम को बंद करे उससे पहले प्रभु परमेश्वर बहुत बड़ी चेतावनी दे रहा है. He gives a warning, do not add or subtract anything from this word. प्रभु परमेश्वर वहाँ चेतावनी दे रहा है कि इस वचन कलाम में कुछ भी बढ़ाया ना जाए और कुछ भी घटाया ना जाए. We cannot apply any human wisdom or interpretation to the word of God. हम प्रभु के कलाम में दुनियावी समझ को और दुनियावी अकल को हम ऐड नहीं कर सकते, डाल नहीं सकते. How much scared, how much fearful we are when we want to add or subtract any answers, anything into the answers of our human education. देखिए हमें कितना डरना चाहिए कि प्रभु परमेश्वर के पवित्र वचन में जिसमें कुछ बढ़ा नहीं घटा नहीं सकते और दुनियावी शिक्षाओं में भी देखिए आप. When we do it in the human education, we know we will fail. We will not go to the next class. We will not get the job. We will be rejected. हम जानते हैं दुनियावी अगर हमारा सवाल गलत हुआ दुनियावी एग्जाम में तो हम फेल हो जाएंगे. फेल हो गए हम जॉब नहीं कर पाएंगे, हम कहीं तरक्की नहीं कर पाएंगे जब हमारा सवाल ही गलत होगा एग्जाम में. We cannot make an argument with the teacher and examiner. Oh, I think this should be like this, so why it is not like this? देखिए फिर हम अपने अध्यापक से बहस नहीं कर पाएंगे कि नहीं जी मैं तो ऐसे सोचता हूँ, मेरा तो ख्याल ये है कि जवाब ये होना चाहिए. हम बहस नहीं कर सकते. So we dare not. We don't have courage to make such argument without even for our human knowledge. देखिए हम अपनी दुनियावी बुद्धि के साथ भी अपने दुनियावी टीचर के साथ बहस नहीं कर सकते कि मेरे ख्याल से ऐसा जवाब होना चाहिए सवाल का. So how can we have the courage of doing this for our heavenly Father who is our creator? और देखिए अगर हम दुनियावी से टीचर से बहस नहीं कर सकते तो हम अपने आत्मिक पिता से कैसे बहस कर सकते हैं कि नहीं मैं तो ऐसे सोचता हूँ ऐसा होना चाहिए. But we know that we take advantage of his love and grace. That he gives us. हम जानते हैं कि प्रभु परमेश्वर अनुग्रह करने वाला प्रेम करने वाला परमेश्वर हमारे पास ये प्रभु का एक बहुत अच्छा गिफ्ट तोहफा है. But we also know that same God who loves us, who is our Savior, who is very kind and merciful, he is also a judge. देखिए हम ये भी याद रखें वो हमारा प्रभु प्रेम करने वाला अनुग्रह करने वाला परमेश्वर है लेकिन साथ में वो एक न्यायकर्ता भी है, न्यायाधीश भी है. He will not spare anybody who insults or makes a mockery and does not conform to his holy word. देखिए वो उसे नहीं छोड़ेगा जो उसका उसके कलाम का ठट्ठा उड़ा रहा है, मजाक उड़ा रहा है, हल्के में ले रहा है, वो उसे कभी नहीं छोड़ेगा. Our Lord God has got utmost patience. हमारे परमेश्वर के पास बहुत सारा धैर्य है, बहुत सारा हलीमी है, बहुत सारी नम्रता है. Our human parent, our human teacher, our human preacher does not have patience, so they will show immediately, they will show the reaction. देखिए हमारे दुनियावी शिक्षा हमारे अध्यापक हमारे प्रिंसिपलों के पास भी इतना धैर्य नहीं है, वो उसी वक्त फैसला ले लेते हैं हमें फेल करने का. But our Lord keeps on waiting so that we can repent and correct. देखिए हमारा रूहानी बाप कितना सबर करता है, कितने मौके देता है और कितना अनुग्रह रखता है कि एक दिन हम सुधर जाएंगे, ठीक हो जाएंगे, वापिस आ जाएंगे. वो कितना सबर रखता है हमारे लिए.
But he has appointed a day of judgment. लेकिन उसने एक दिन रखा हुआ है हमारे न्याय का. That is why, brethren, it is very important. इसलिए मेरे भाइयों ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है. When we hear the word of God from any source. जब हम प्रभु परमेश्वर का वचन किसी जरिए किसी तरीके से भी सुनते हैं. Be it from anybody in this world. हम कहीं से भी किसी किसी दुनिया के कोने से भी सुनते हैं. We must bring it back to the word of God to make sure that it aligns and conforms to the word of God. हमें वो वचन सुनकर उसको प्रभु के पवित्र कलाम से जांचना है कि उससे मेल खाता है कि नहीं खा रहा वो वचन. God is not respecter of persons. परमेश्वर किसी व्यक्ति की इज्जत नहीं करता. God does not favor people above his word. परमेश्वर किसी भी इंसान का जो है पक्ष नहीं लेता. He respects his own word. वो सिर्फ अपने कलाम की इज्जत करता है. And he respects those who respect the word. जो उसके कलाम की इज्जत करते हैं प्रभु उनकी इज्जत करता है. He, the Lord is coming for them who are found to be in his word. ओ प्रभु परमेश्वर इस दुनिया में उनके लिए आया जो इस जगत में उसके थे और गुम हो गए थे उनके लिए आया. He grants eternal life to them who belong to him through his word. वो उनके लिए हमेशा का अनंत जीवन देने के लिए आया जो उसके कलाम को प्यार करते थे उसके वचन को प्यार करते थे. We have received eternal life. We received eternal life through Lord Jesus Christ. हमने अनंत जीवन पाया है, अनंत जीवन पाया है, और वो प्रभु यीशु मसीह के द्वारा पाया है. Lord Jesus Christ is the Word of God. प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर का वचन है. Bible says the Word became flesh. और बाइबल कहती है प्रभु का वचन कलाम जो था वो देहधारी हुआ. And this is the same word according to John 1:1 who was with God in the beginning. और यही है वो योना 1:1 के मुताबिक कि आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन ही परमेश्वर था. And the same word is God. और देखिए वही वचन जो था वो परमेश्वर था. So how much important, how much valuable it is and precious it is to stay with the word. देखिए ये कितना बहुकीमती बेशकीमती है कि परमेश्वर के वचन में हमेशा बने रहे. But we know there is an adversary of God from the beginning before we were even born in this world. There is an adversary, enemy of God. और देखिए देखिए परमेश्वर के कलाम में क्या लिखा है. जगत की उत्पत्ति से पहले, जगत की उत्पत्ति से पहले देखिए उसने हमें चुना हुआ है. और देखिए उसका दुश्मन भी है. There is an enemy who existed before you and me were created. और देखिए हमारे पैदाइश से पहले पहले ही एक दुश्मन भी है. Before our forefathers and Adam and Eve were created, he was already there. और देखिए इससे पहले हमारे दुनियावी माँ बाप आदम हवा हुए उससे पहले भी वहाँ पे एक दुश्मन मौजूद है. He was thrown down from the presence of God. वो परमेश्वर की मौजूदगी से गिरा दिया गया. Since that time he wanted to pervert and corrupt the creation of God. और देखिए तब से ही वो एक दुष्ट बन गया, पापी बन गया, शैतान बन गया, करप्ट बन गया. He is even working today in our lives. और आज भी वो देखिए दुश्मन जो है हमारी जिंदगी में हमारे आसपास काम करता है. How much we try to be close to the word of God and to be in presence of God, that adversary is always around us. और देखिए जब कभी हम परमेश्वर के नजदीक आते हैं उसके कलाम के नजदीक आते हैं तो वो देखिए शैतान जो है वो दुष्ट जो है किस तरह हमें हमारे आसपास हमें तंग करता है. The more we try to come close to God, the more he wants to disturb us. और देखिए जितना हम प्रभु के कलाम के पास जाते हैं उतना ही वो देखिए हमें तंग करता है. If the devil does not disturb us, then we belong to him. अगर शैतान हमें तंग नहीं कर रहा इसका मतलब हम उसी के हैं. We belong to his family. इसका मतलब हम उसी परिवार का हिस्सा है क्योंकि वो अपनों को तंग नहीं करता. He is trying to add everybody to his family. वो चाहता है कि हर कोई व्यक्ति उसके परिवार का हिस्सा बने. And he knows his time is not much left. और वो इतना जानता है कि अब उसका ज्यादा समय नहीं पड़ा हुआ. The day of judgment is approaching very fast. उसका न्याय बड़ी जल्दी होने वाला है. So he is desperate. और देखिए वो धोखा देने वाला है. Anybody who is desperate, he will be doing his best
टू अचीव इट. जो भी देखिए, जो भी इंसान धोखा खा रहा है, धोखा कर रहा है, वो आसानी से उसके हाथ में आ जाएगा. Because he wants to add up more and more people with him. क्योंकि वो चाहता है कि उसके साथ ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े. Because he thinks maybe if I am in majority, then I will rule over the people of God. क्योंकि वो ये सोचता है कि जितनी ज्यादा मैं गिनती होगी मेरे पास, जितनी ज्यादा भीड़ होगी, उतना ही मैं दुनिया पे राज करूंगा. When he was thrown down from heaven, जब वो स्वर्ग से गिरा दिया गया, he brought about 1/3 of the angels along with him. और देखिए उसने तीसरा हिस्सा जो स्वर्ग दूतों का था वो भी अपने साथ ले आया. He always wanted to have more number with him. वो हमेशा से ही अपने साथ ज्यादा गिनती चाहता है. So he has got his agents working in this world. उसने अपने बहुत सारे एजेंट जो इस दुनिया में छोड़े हुए हैं. There are principalities and demonic powers which are even in the atmosphere who are on the side of the devil. और देखिए जितने शैतान के साथ हैं, ये शैतानी ताकतें जो हैं इस जमीन के ऊपर काम करती हैं. But he should understand, he knows one thing or he should realize one thing, he is not the creator. लेकिन उसे अच्छी तरह से ये पता है कि वो जो है वो रचयिता नहीं है, परमेश्वर नहीं है. He is one of the creations. वो खुद भी एक परमेश्वर की रचना है. He was created higher than the status of the human being. बस वो इतना है कि वो मनुष्यों से थोड़ा सा ज्यादा उत्तम बनाया गया है. Because he was the angelic creation. क्योंकि वो एक स्वर्गदूत है. And we human beings were created little lower than the angels. हम जो है इंसान जो है वो स्वर्ग दूतों से थोड़ा कम बनाए गए हैं. So that particular angel is very, very wise angel. इसलिए ही वो जो स्वर्ग दूत है वो बड़ा बड़ा अकलमंद बुद्धि रखने वाला स्वर्ग दूत है. He knows the word of God more than any of us. देखिए वो हमसे ज्यादा परमेश्वर का वचन जानता है. If he did not know that, he will not go and check on Lord Jesus Christ and start judging him and start tempting him. अगर वो वचन नहीं जानता होता तो देखिए प्रभु यीशु मसीह के, जब प्रभु यीशु जमीन पे आया तो उसने किस तरह प्रभु की परीक्षा ली, तीन सवाल किए वचन से. He was very confident that with the knowledge he has got, he can tempt Lord Jesus Christ. वो पूरा विश्वास रखे, उसको पूरा कॉन्फिडेंस था कि उसको वचन पता है और इस वचन के द्वारा वो प्रभु की परीक्षा लेगा. He was quoting the scriptures. उसने देखिए उसने वचन से ही सवाल किया प्रभु को. So he was carrying a Bible. इसका मतलब वो बाइबल लेके निकला हुआ था. Likewise today there are many, they carry the Bible in their hand. आज भी उसी तरह बहुत सारे लोग हैं जो बाइबल लेके निकले हुए हैं. They are prompted by the same spirit. और देखिए वो उसी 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 गलत दुष्ट आत्मा के द्वारा चलाए चल रहे हैं. Because devil knew that how can he pervert, how can he deceive the creation which belongs to God, which God wants them to have. क्योंकि शैतान जानता है किस तरह परमेश्वर की रचना को धोखा दिया जा सकता है, किस तरह परमेश्वर की रचना से छेड़छाड़ की जा सकती है. They will want to come and talk the same language which the children of God will try to understand, and he will tempt them and trap them into their logic and reasoning. देखिए शैतान भी उसी तरह ही अपना रूप, अपनी तालीम, अपना तरीका इस्तेमाल कर सकता है जिससे लोग उसके झांसे में आ जाते हैं. Just one minute. Brother Jalan, can you please switch off your microphone? This is causing disturbance. Please disable your mic. Thank you, brother. God bless you. Thank you. So, because I think his microphone was causing some disturbance. Anyway. So now devil is always active and he comes with his own reasoning. And his reasoning, because he knows the word of God, so he presents the word of God, but it will not with the truth. देखिए शैतान हमेशा अपने कार्य क्षेत्र में होता है, वो हमेशा कार्य करता है और बस उस वो जो उसके पास ही वचन है लेकिन वो वचन का आज्ञाकारी नहीं है. His marketing network is very strong. उसका काम करने का उसका नेटवर्क दुनिया भर में बहुत जबरदस्त है.
वो दुनिया भर में अपने एजेंट जो है वो मुकरर करता है और उनको दुनिया भर में भेजता है. He has lot of dealers and distributors. उसके बहुत सारे डीलर हैं, उसके बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूटर हैं दुनिया भर में. And they are also sitting in so many Bible colleges and denomination churches. और देखिए उसके जो दूत हैं वो भी बहुत सारे कॉलेजों में, बाइबल कॉलेजों में और चर्चों में बैठे हुए हैं. He has appointed many learned scholars and people who write commentaries and people who are the professors of teaching the Bible. और देखिए वो दुनिया के बहुत सारे बड़े बड़े सेवकों को, बड़े बड़े प्रोफेसरों को और बहुत सारी कमेंट्री देने वाले और दुनिया के बड़े बड़े स्कॉलरों को भी पकड़ता है अपने काम के लिए. Because the devil has also got a control today. He is in control toward the finances, toward the beauty, toward the knowledge, and toward the development, and toward the टेक्नोलॉजी ऑफ दिस वर्ल्ड. देखिए शैतान ने दुनिया की करेंसी पर, दुनिया के पैसे पर, दुनिया की पावर पर, दुनिया की टेक्नोलॉजी पर और दुनिया की ताकतों पर जो है कब्जा जमाए रखा हुआ है. So there are many many people he can influence by these things to trap, to bring them to his side. और बहुत सारी दुनिया जो है वो इस धोखे में, उसकी पकड़ में, उसकी जकड़ में आ जाती है. दुनिया धोखा खा जाती है. There are people who are already belonging to him, so he is not working very hard for them. They are already his customers. देखिए जो लोग पहले से ही उससे रिश्ता रखते हैं, ताल्लुक रखते हैं, वो उनको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती क्योंकि ऑलरेडी वो उसी के लोग हैं. Those who already worship him, those who are already in idol worship, and those who worship the things of this world and people of this world, he doesn't have to work hard for them. देखिए जो ऑलरेडी ही उसके नियमों को, कानूनों को उसे खुश कर रहे हैं, मूर्ति पूजा कर रहे हैं, परमेश्वर के कानून तोड़ रहे हैं, वो पहले से ही परमेश्वर और शैतान को खुश कर रहे हैं, तो शैतान को उनके लिए कुछ ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती. We don't have to do much marketing to our own people who are already buying our product. जो लोग पहले से ही हमारा प्रोडक्ट खरीद रहे होते हैं हमें उनको ज्यादा प्रोडक्ट समझाने की जरूरत नहीं पड़ती होती. We have to be aggressive to make new customers. हमें हमेशा से ही नए कस्टमरों के ऊपर ज्यादा मेहनत और ध्यान देना पड़ता है. And we have to work hard on those people who are using other people's products so they should use my product. हमें कोशिश करनी पड़ती है कि कोई इंसान कोई दूसरा प्रोडक्ट इस्तेमाल करता है तो उसको हम अपना प्रोडक्ट समझाएं. That's why his whole energy is towards those people who are trying to study the word of God, trying to know about the word of God and trying to come close to Jesus. इसीलिए शैतान हमारे पीछे इसलिए है कि जो लोग परमेश्वर का वचन पढ़ते हैं, परमेश्वर के पीछे होते हैं, शैतान को हमारे लिए ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है. So that he can get more and more, he can get the whole world on his side. वो चाहता है कि प्रभु के लोग ज्यादा से ज्यादा मेरे साथ जुड़े. But he does not know that who he is fighting with. पर वो ये नहीं जानता कि वो किससे लड़ रहा है. He is fighting with one who can destroy the soul and the body both. वो जानता नहीं है कि वो जिससे लड़ रहा है उसके पास ताकत है कि इस शरीर को और आत्मा को खत्म करने की, नरक में डालने की. The devil can destroy the physical side of the human. शैतान सिर्फ हमारा शरीर बर्बाद कर सकता है, शरीर को तंग कर सकता है. He cannot touch our soul. लेकिन वो हमारी जान को नहीं छू सकता. He can corrupt our soul, but he cannot destroy our soul. वो हमारी जान को तंग कर सकता है लेकिन हमारी जान को खत्म नहीं कर सकता. He can make us make mistakes and disbelieve the word of God, but he cannot destroy the soul. वो हमें गलतियां करवा सकता है, हमें परमेश्वर के वचन से गुनाह गलतियां करवा सकता है लेकिन वो हमारी जान को नहीं ले सकता. He can make us commit sin, but he cannot destroy the soul. वो हमसे गलतियां गुनाह करा सकता है लेकिन हमें खत्म नहीं कर सकता. He can bring us into the curse which is on the earth, which is on the ground, so that we physically die. वो हमसे गुनाह पाप करवा सकता है जिससे हम सजा में आए और इस जमीन पे मर जाएं. But only God can destroy both the soul and the body. सिर्फ परमेश्वर ही है जो इस शरीर को और इसकी जान को बर्बाद करने की ताकत रखता है. So this devil always comes with his own wisdom and logic and argument.
इसीलिए शैतान हमेशा से ही अपने लॉजिक से आता है, अपनी बहस लेके आता है और बहुत सारी चीजें लेकर आता है शैतान। And why we have to think about this subject, brother? देखिए भाई बहनों, आज हम इस विषय के ऊपर क्यों सोच रहे हैं और बात कर रहे हैं? It is very, very natural and very normal for every human being to know about God and to know how to worship, so that we want to have eternal life. We want to have good life after the death. ताकि हम सभी जाने कि किस तरह हमने प्रभु को खुश करना है, किस तरह प्रार्थना करनी है, किस तरह उसकी भक्ति करनी है और किस तरह हमने उद्धार पाना है प्रभु में। Every human being want to have this. अब हर एक मनुष्य को ये चाहिए। Some people want it by some, all those who want it, they want it by different ways and means, different methods. हर एक भाई का, एक व्यक्ति का अलग अलग मेथड है, अलग अलग तरीका है। And those who are taught by the devil, they can go into any way and any method that comes from devil. देखिए जो शैतान के सिखाए, शैतान के चलाए चलते हैं, वो किसी भी मेथड, किसी भी तरीके को मानेंगे, चलेंगे। But there is only one way which will bring us to eternal life, that is through Jesus Christ our Lord. लेकिन देखिए सिर्फ एक ही रास्ता है जो हमें उद्धार, मुक्ति प्रभु परमेश्वर यीशु मसीह की ओर ले जाता है, सिर्फ एक है वो। Lot of famous and big gurus came in this world and teachers came in this world, but nobody said I am the way. देखिए बहुत सारे संत गुरु जो हैं इस सारी दुनिया में आए हैं, पैदा हुए हैं, लेकिन किसी ने ये नहीं कहा मैं ही रास्ता हूँ। सिर्फ प्रभु यीशु मसीह ने कहा है कि मैं ही रास्ता हूँ। They all were pointing to some way, some road and some street. They were pointing to something and something said, if you follow this, you will reach God. देखिए उन्होंने अपने अपने रास्ते बना दिए, अपने अपनी दिशा बना दी कि तुम इस पे चलो, तुम उस पे चलो तो परमेश्वर तक पहुंच जाओगे। Now people, when they listen to various different roads and streets and ways, they started following it. और देखिए वही लोग जो है अलग अलग दिशाओं में, अलग अलग रास्तों पे चलना चाहते हैं, वो उनके पीछे लग जाते हैं। Likewise, the devil has entered the followers of Christ, their groups and their churches as well. इसीलिए देखिए शैतान भी जो है वो चर्चों में और विश्वासियों में और प्रभु के पीछे चलने वाले लोगों के बीच में आता है। And same way he has allowed them, he has put it on their mind, his wisdom and his knowledge and his logic, pick up this scripture, through this scripture you will go to heaven. इसीलिए देखिए वो बुद्धि अकल जो है इस्तेमाल करता है और कह देता है कि तुम इस लिखत के द्वारा जो है मुक्ति पाओगे। He will say this scripture is more important to go to hell and this scripture is not very important to go to hell. वो कह देता है कि ये लिखत बहुत जरूरी है स्वर्ग जाने के लिए और ये लिखत कोई ज्यादा जरूरी नहीं है। Yes, to go to heaven he says this is the way you go and the people who listen to him they follow that way. और देखिए वो जो लिखत दिखाता है और लोग उसी को सुन के उसके पीछे चल पड़ते हैं। But Jesus said I am the way. पर यीशु ने कहा है कि मैं रास्ता हूँ। And Jesus is the word of God. और यीशु मसीह परमेश्वर का कलाम है, वचन है। And Bible says the man shall live by every word which comes from the mouth of God. और बाइबल कहती है कि मनुष्य जो है वो हर एक उस वचन से जीवित रहेगा जो परमेश्वर के मुख से निकलेगा। But every word is needed for our salvation. और देखिए पर हर एक कलाम जो है वो हमारे उद्धार के लिए है। God wants us to become perfect. परमेश्वर चाहता है कि हम संपूर्ण बने। God does not expect us 10, 15 or 90% or 70% perfect. No. परमेश्वर ये नहीं चाहता कि हम 10, 20, 40, 50, 90% परफेक्ट बने बस। All those who will go in rapture and be with the Lord, they have to become like Jesus Christ. जिन्होंने भी इस उद्धार में लेना है, स्वर्ग जाना है, रैप्चर जाना है, उनको चाहिए वो पूरी तरह परफेक्ट जैसे प्रभु हमारा परफेक्ट था बने। Paul said the Lord is coming for the perfect bride, not for incomplete or imperfect bride. संत पुलुस कहता है कि यीशु नासरी संपूर्ण दुल्हन के लिए आ रहा है, ना कि अधूरी दुल्हन के लिए आ रहा है। He says, "Be perfect as your Savior, as your God is perfect." और लिखा है कि तुम भी संपूर्ण बनो जैसे तुम्हारा बुलाने वाला संपूर्ण है।
But we cannot become perfect by ourselves. लेकिन हम खुद अपने तरीके से संपूर्ण नहीं बन सकते. Because our nature, our method of coming into this world is not perfect. क्योंकि हमारा स्वभाव, हमारा चाल चलन जो है, इस दुनिया में हमें परफेक्ट नहीं बना सकता. That is why it is very important for us to be born again. इसलिए हमारे लिए ये क्यों जरूरी है कि हम संपूर्ण बने. And we should be born again by the water and spirit. और हमें दोबारा से पानी से और आग से बपतिस्मा लेना जरूरी है. Water and the spirit. हमें पानी से और आत्मा से दोबारा जन्म लेना जरूरी है. And what is being born by? What does it mean to be born of water? और देखिए ये पानी का मतलब क्या है कि पानी से जन्म लेना है. Some people think being born of water means just water baptism and then you are born of water. और कुछ लोग सोचते हैं कि बस पानी में डुबकी लगा लेना ही जो है वो नया जीवन है. The baptism, the water of baptism is not saving us, brethren. देखिए भाई बहनों, ये पानी का जो डुबकी का बपतिस्मा, ये नहीं हमें बचाता. This is a conviction, this is an obedience of an ordinance and commandment that we must fulfill. ये परमेश्वर की तरफ से एक हुक्म हमारे लिए ठहराया हुआ, आज्ञा ठहराई हुई है कि हम पूरा करके आज्ञाकारी दिखाएं. This is an open declaration that we have obeyed this command of water baptism in the name of Lord Jesus Christ. ये परमेश्वर का कलाम हुक्म पूरा करके हम ये दिखाते हैं कि हम आज्ञाकारी हैं बपतिस्मा लेकर. But being born of water means water is equivalent to the word of God. That is why it says in the scripture, we are born of the water and spirit. And what born of water means, we are born of the water, which is word of God. देखिए पानी में जो है नया जीवन लेने का मतलब जो वचन का, पानी वचन है, वचन में दोबारा जन्म लेने का मतलब है. And that is why two words are used, water and spirit. इसलिए दो शब्दों का इस्तेमाल हुआ है, पानी और आत्मा. We cannot be born of the word of God unless we have been inspired by the Holy Spirit. हम तब तक नया जीवन नहीं ले सकते जब हम पवित्र आत्मा के द्वारा प्रेरित नहीं होंगे. We must be shadowed by the Holy Spirit to be born. हम जो है पवित्र आत्मा के उस अगुवाई में, शैडो में चलेंगे जब. These two elements were involved even in the birth and conception of our Lord. देखिए ये दोनों चीजें तब भी मौजूद थी जब हमारे प्रभु यीशु का जन्म हुआ. When the angel Gabriel came and spoke the word to Mary and she believed. और देखिए जब परमेश्वर के स्वर्गदूत गैब्रियल ने मरियम को कलाम दिया और मरियम ने उस पर विश्वास किया. So what the angel spoke was the word of God. देखिए तब स्वर्गदूत ने जो क्या शब्द थे जो मरियम को बोले. And that was the word of God which the angel spoke. वो परमेश्वर का वचन था जो स्वर्गदूत मरियम को बोला. And the Holy Spirit shadowed her. उसने कहा कि पवित्र आत्मा तुम पर छाया करेगा. Both elements were required. और देखिए दोनों ही चीजों की वहां जरूरत थी. But the difference is that his birth was perfect birth. फर्क इतना था कि उसका जन्म जो था वो परफेक्ट संपूर्ण था. That was his original birth. That was not his second birth or born again. ये उसका कोई दोबारा नया जन्म नहीं था, ये उसका पहला ही परफेक्ट जन्म था. Jesus need not be born again because he is originally pure. He was not born in the sinful procedure. यीशु मसीह को दोबारा से जन्म लेने की आवश्यकता नहीं थी क्योंकि वो खुद ही शुद्ध और प्योर था. पहला जन्म ही उसका शुद्ध था. He was begotten by God himself. देखिए तो कलाम के बीच में लिखा है कि परमेश्वर की तरफ से वो एकलौता पुत्र ठहराया गया. But if we have to become like him, जब हम उसके जैसे बनते हैं, then we have to be born like he is born. हमें भी उसी तरीके से जन्म लेना है जैसा उसने जन्म लिया है. Now this is the question which Nicodemus asked Jesus. ये देखिए सवाल जो है निकोदीमस ने प्रभु से जब पूछा. Nicodemus in his human form was a very intelligent man. निकोदीमस शारीरिक मनुष्य जो था वो अपने आप में बड़ा ज्ञान रखने वाला मनुष्य था. He understood that
to be born again is very important to see eternal life. वो जानता था कि अगर मैं हमेशा का अनंत जीवन पाना है तो मुझे दोबारा जन्म लेना जरूरी है. But what he could not understand how to be born again. पर वो ये नहीं समझ पाया कि दोबारा जन्म जो है वो किस तरह लेना है. As per his human knowledge, he was struggling to understand how to be born again, go inside the womb of his mother again and be born again. वो अपनी दुनियावी समझ से ये कोशिश करता रहा समझने कि दोबारा जन्म कैसे लेना है. Then Jesus had to openly explain to him, you must be born of water and spirit. तब यीशु मसीह ने उसको समझाया, बयान किया कि उसको आत्मा से और पानी से जन्म लेना जरूरी है. This is how we all have to understand that we want to be having a born again Christian, we need to be born of इसी तरह हम सभी मुस्लिम भाई बहनों को समझना जरूरी है कि हमें पानी से और आत्मा से जन्म लेना क्यों जरूरी है. Because in the original condition we are here in this world in the sinful and the sinful world. क्योंकि हम इस जगत में जो आए हैं हम पापी पापी के रूप में इस जगत में जन्म लिया है. That's why it is very important for us to be born again. ये हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम दोबारा जन्म लें. But the point is that we have to be very careful about the wisdom of the devil brother. लेकिन हमें ये बहुत जानना बहुत जरूरी है कि किस तरह शैतान जो है वो कार्य करता है. Because devil is trying to do his best on us so that we should follow his wisdom. देखिए शैतान चाहता है कि हम लोग जो है उसकी बुद्धि के मुताबिक चले. Sorry, brother Jason, there is some background sound coming from your area. Yes, there is a troublesome. For just for a few minutes. There is some rally type going on my street. Oh, there is a procession going on. Yes, brother, yes. Okay, so your all windows and doors are closed. Here everything is closed, brother. Okay, doesn't matter. We can tolerate it because it is there, but it's not so strong. Okay. Okay, thank you, brother. Yeah, no problem. Thank you, brother. Now, the thing is that devil is trying to come to us to tell us a good way to live our life by good deeds or do something so that we can go to heaven. This is the lesson from the devil. देखिए शैतान का समझाने का अपना तरीका है, उसकी अपनी बुद्धि है कि हम उसके मुताबिक जो चलें, और वो भी हमें दिखाता है कि स्वर्ग कैसे जाया जाए, लेकिन उसकी अपनी बुद्धि के द्वारा अपनी शिक्षाओं के द्वारा. The word of God is very simple and plain and straightforward. परमेश्वर का जो वचन है वो बहुत सादा है और सिंपल है समझने के लिए. The devil will come and present the same word like it is given in the Bible. देखिए शैतान भी जो है वो भी परमेश्वर के वचन को कलाम को पेश करता है अपने तरीके से. But then he will back it up with some kind of logical explanation so that we will understand it better. लेकिन जब हम परमेश्वर के लॉजिक और वचन के समझते हैं तो हम बेटर समझते हैं. He tries that we should understand it more better because we don't understand properly if we directly believe it. देखिए हम जो है अगर सीधा प्रभु के कलाम पर विश्वास नहीं करते तो अपने तरीके से वो हमें मिसगाइड कर सकता है. He tries to become a very clever teacher so that as his student we should be able to understand correctly. और देखिए वो बड़ी चलाकी से हमें समझाने की कोशिश करता है, अपने आप को अच्छा अध्यापक दिखाने की कोशिश करता है कि हम उसके मुताबिक समझें। When he came to speak to the woman in Garden of Eden, देखिए जब उत्पत्ति में बाग अदन में वो हवा के पास आया, he spoke to her the word of God first. उसने उसको पहले परमेश्वर का वचन ही बोला. Only thing he spoke the word of God with a question mark. लेकिन उसने परमेश्वर के वचन को जो पूछा था उसके साथ सवाल लगा दिया. So that there should be some answer that the woman will expect some answer to supplement that question. लेकिन उस औरत ने ये शौक इच्छा जाहिर की कि जो ये सवाल पूछा गया है इसका मैं उत्तर जानूं उससे. Devil wanted to prove to that woman the information you have got is not full knowledge.
शैतान ने ये हवा को साबित कर दिया कि तेरे पास जो वचन है, कलाम है, वो संपूर्ण पूरा नहीं है, आधी नॉलेज वाला है। God has given you the information, but God has kept away some information from you. परमेश्वर आपको कलाम में प्रकाश सूचना देता है, लेकिन वो अपने तरीके से उसको जो है वो बताकर रखता है। So he creates an anxiety, he creates an interest in the mind of that woman so that she can ask him, she is ready to listen more explanation. देखिए, उसने औरत के दिमाग में ये शौक डाल दिया कि वो अब उस चीज को जानने की इच्छुक हो, उस सवाल को का आंसर जानने की इच्छुक हो। Up to this point, that woman was a believer. उसके बाद देखिए वो औरत क्या बन गई। Up to this point, that woman was a believer. देखिए इस पॉइंट के बाद वो क्या उसकी विश्वासी बन गई। So far she was already a believer. So far she had not fallen. देखिए उससे पहले वो एक विश्वासी थी। She had not fallen up till now. और देखिए अब तक वो नहीं चलती थी। Now she is in conversation with this devil. लेकिन अब देखिए वो शैतान के साथ वार्तालाप करने शुरू कर दी उसने। Devil knows she is a believer. और शैतान जानता था कि वो एक विश्वासी है। Because she told him the word of God. क्योंकि उसने उसको परमेश्वर का वचन बोला। And that word of God, devil accepted. और देखिए वही जो था वो शैतान उसका उससे की उम्मीद रखता था। But devil said that this is not enough for you. पर शैतान ने कहा कि ये तुम्हारे लिए काफी नहीं है। You need more information. तुम्हें और जानना चाहिए। That information I'm giving you. अब मैं तुम्हें अब उससे ज्यादा सूचना, ज्यादा ज्ञान, ज्यादा नॉलेज देता हूँ। Devil must have told her, I don't want that you reject this information. और देखिए शैतान कहता है कि मैं नहीं चाहता कि तुम अगली सूचना, अगला ज्ञान जो है वो ठुकरा दो। The education you have got from God is good. He says that. शैतान ने कहा कि तुमने जितना सूचना ज्ञान प्रभु से, परमेश्वर से लिया है वो अच्छा है। But that is not complete. लेकिन ये पूरा नहीं है। I am giving you complete information. मैं तुम्हें बताता हूँ पूरा ज्ञान। He said, no. God told us the moment we get into this activity, we will die. लेकिन हवा ने कहा कि नहीं, शैतान, हमें परमेश्वर ने कहा है कि जिस दिन तुम ये काम करोगे तुम मर जाओगे। The day you will eat from the fruit of this good and the evil, you will surely die. तुम जब ये भले और ज्ञान का फल खाओगे तो निश्चय मर जाओगे। But devil exactly agreed with that, only he added one word, not, into that statement. और देखिए वो जानता था कि एक भी जो कलाम है उसमें फिट नहीं बैठ रहा। There was only one word he added. उसने देखिए ज्यादा नहीं, शैतान ने सिर्फ एक ही चीज ऐड की है परमेश्वर के। He added the word not. उसने सारे कलाम के बीच में सिर्फ एक शब्द दाखिल किया शैतान ने, नहीं। She said we will die. He said we will not die. उसने कहा कि हाँ हम मर जाएंगे अगर हम ये फल खाएंगे। उसने कहा नहीं। And then he is giving explanation to support his statement why you will not die. तब उसने उस नहीं के शब्द के साथ और अपने तरीके से सपोर्ट लगा के अपने आप को सही साबित करने की कोशिश की हवा को। And finally he convinced her that what he was trying to tell her, she got convinced. देखिए आखिरकार थोड़ी देर बाद हवा जो है उसकी बात में सहमत हो गई। Because she thought, yes, what this person is talking, it makes sense. उसने कि थोड़ी देर बाद ये मान लिया कि जो ये व्यक्ति बात कर रहा है ये बिल्कुल सही है। So what the devil ultimately did? आखिरकार आप देखिए शैतान ने क्या किया। He gave wisdom to that woman. उसने हवा को बुद्धि दी। And he deviated her from faith. और देखिए उसने उसका विश्वास जो है मोड़ के रख दिया। Now there are two things, brethren. देखिए यहाँ पर दो चीजें हैं भाइयों। One is wisdom. एक बुद्धि है। Wisdom is always supported with logic and explanation and discussion. और देखिए जो बुद्धि होती है वो किसके साथ होती है, साथ में लॉजिक में बहुत सारी एक्सप्लेन करके बताने में साथ में ये चीजें होती हैं। But the word of God does not expect us to do all this. Word of God just expects us to believe, to have faith.
देखिए परंतु परमेश्वर का वचन जो होता है वो एक्सप्लेनेशन के साथ लॉजिक के साथ नहीं होता, परमेश्वर का वचन जो होता है वो सिर्फ विश्वास विश्वास के साथ होता है, विश्वास करना होता है। She was believing what God told them. She was believing. वो विश्वास करती थी कि जो प्रभु परमेश्वर ने इसको बोला था वो विश्वास करती थी। That is why the commandment was given by God. Don't go to the tree of the knowledge of the good and evil. परमेश्वर ने क्यों उसे ये हुक्म दिया था कि भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष का फल नहीं खाना? It was not the tree of evil only. ये कोई जो दरख्त था ये शैतानी दरख्त ही नहीं था। This was the tree of knowledge. ये साथ में ज्ञान का भी दरख्त था। The knowledge of good and evil. ज्ञान नॉलेज जो है ज्ञान है भले और बुरे का। Because the knowledge will give us a differentiation and explanation that what is right and what is not right. क्योंकि ज्ञान जो हमें है ये सिखाता है कि क्या सही है क्या गलत है ज्ञान। It will give us logic. ये हमें एक लॉजिक भी देता है, कारण भी देता है। It will give us reasoning. ये हमें एक कारण भी देता है, ज्ञान हमें कारण भी देता है। This is what is happening in the Christian world today. आज मसीह जगत में क्या जो हो रहा है वो देखिए क्या हो रहा है। There are many preachers. They will go and give us too much of knowledge. दुनिया भर में बहुत सारे सेवक हैं जो दुनिया भर में बहुत सारा ज्ञान नॉलेज दे रहे हैं। They will give us their own explanation and interpretation about the word of God. वो देखिए परमेश्वर के वचन में अपनी ही मिलावट अपना ज्ञान जो है वो डाल कर दे रहे हैं लोगों में। Even in this end time message there are many preachers and servants who call themselves to be the servants of God. They are interpreting the words of Prophet Branham into their own language and trying to explain it that this is what he meant. अब देखिए अंत समय के पैगाम में भी हमारे बहुत सारे ऐसे सेवक हैं जो देखिए अपनी ही विचारधाराएं अपना ज्ञान बीच में डाल डाल कर जो है लोगों को दे रहे हैं। And to support their argument, they take the name of Brother Branham. जब देखिए बात आती है बनने समझाने की तो वो बहस करके ये कहते हैं भाई ब्रानम ने कहा। There are many of the statements that Brother Branham never even said, and they are saying those statements. देखिए बहुत सारी ऐसे भी statements है बयान है जो भाई ब्रानम ने कहीं कभी कहे भी नहीं है लेकिन वो भाई ब्रानम के नाम पर प्रचार कर रहे हैं। And maybe the Brother Branham made certain statements, but Brother Branham never explained those statements. बहुत सारी ऐसी भी statement है जो भाई ब्रानम ने बोली है लेकिन उसको कभी भी बयान नहीं किया भाई ब्रानम ने। And not only that, they make the prophet as equivalent to the Lord. और देखिए उन्होंने उस नबी को प्रॉफिट को परमेश्वर के दास को क्या क्या बयान क्या कर दिया? Making a believer disbelieve and distracted and deceived so that there is no difference between the prophet and God. और देखिए उन्होंने किस तरह से धोखा दिया है कि परमेश्वर में और नबी में कोई फर्क ही नहीं रखा उन्होंने छोड़ा। There is a man of God and there is God. These are two different people. देखिए परमेश्वर का व्यक्ति होना और परमेश्वर होना दोनों अलग अलग चीजें हैं। God can use a man as he will, as per his will, whenever he desires, but that will be expressed in his word. देखिए परमेश्वर जमीन के ऊपर किसी भी व्यक्ति को चुन सकता है अपनी इच्छा से मर्जी से उससे अपना काम ले सकता है वो उसकी मर्जी है। All the apostles and the prophets, they had their own weaknesses as human beings, including Brother Branham. बहुत सारे सेवकों में नबियों में जो थी उनकी अपनी भी बहुत सारी कमियां कमजोरी होती थी यहाँ तक भाई ब्रानम की अपनी भी बहुत सारी कमी कमजोरियां थी। By being called out for a particular ministry and the job, an apostle and prophet does not become perfect. देखिए परमेश्वर का नबी सेवक होना प्रचारक होना जो है फिर भी जो है वो परफेक्ट नहीं हो सकता। He also has to safeguard his own salvation. उसको भी देखिए अपनी मुक्ति के लिए कोशिश करनी पड़ती है अपने उद्धार के लिए। The Lord may use him for his own glory. परमेश्वर अपनी महिमा जलाल के द्वारा किसी भी भाई को इस्तेमाल कर सकता है। But how
much the Lord uses that person for His own glory, that part, that portion will be in alignment, in agreement with the Word of God. देखिए परमेश्वर जो है वो किसी भाई को कितना इस्तेमाल करता है, कितना हिस्सा इस्तेमाल करता है, कितना पार्ट इस्तेमाल करता है, ये उसकी महिमा है, जलाल है. There is a main role of the Holy Ghost to speak through that prophet and to speak to the person who is listening to the prophet. देखिए परमेश्वर का आत्मा का यही मकसद है, पवित्र आत्मा का, कि वो नबी के द्वारा बोले और नबी के द्वारा जो है वो सुनने वालों के लिए भी आत्मा के द्वारा सुनने वालों का. God is a spirit, परमेश्वर, and the spirit of God is the interpreter of the word. परमेश्वर का वचन जो है वो आत्मा है और आत्मा ही जो है वही हमें समझाता है. परमेश्वर का वचन जो है एक बयान करता है. Whatever God has spoken using a prophet or an apostle, or He has made him to write, that will be exact, in exact alignment with the Word of God. जो कुछ भी देखिए परमेश्वर के आत्मा ने नबियों के द्वारा बोला है, वो सारी चीजें जो हैं परमेश्वर के कलाम में के बीच में होती हैं, होनी चाहिए. और We have the written Word of God right from the time of Moses until the time of John. हमारे पास परमेश्वर का कलाम मूसा से लेकर योहन्ना प्रकाशित वाक्य तक का जो है हमारे पास प्रभु का कलाम है. God had allowed that scripture to become a written scripture for us. There are many things those prophets must have said and done. परमेश्वर ने ही ये इजाजत दी कि उसका वचन जो है वो वचन जो है बोला हुआ वो लिखित रूप में लिखा जाए. आमीन. How much there are so many things those people must have done as human beings, they are not compiled in the Word of God. देखिए उस उन व्यक्तियों ने अपने शरीर में बहुत सारे काम, बहुत सारी चीजें की है, लेकिन उन्होंने उसको परमेश्वर के वचन के बीच में नहीं मिलाया. Only thing that has been compiled in the Word of God is connected with the mind of God and is connected with our salvation. लेकिन जो भी लिखा है वो परमेश्वर के वचन के वचन परमेश्वर की माइंड दिमाग के साथ रिश्ता रखता है जो भी लिखा है उन्होंने. There are many things that Bible scholars and Bible students these days they ask questions which are not relevant even with our salvation. बहुत सारे आज देखिए बाइबल कॉलेज में बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं जिनका हमारे उद्धार से कुछ लेना देना ही नहीं है. Because this is the kind of wisdom the devil is trying to put in the mind of those people. क्योंकि ये शैतान का काम है कि इस तरह की वो बुद्धि जो है लोगों के बीच में डाल देता है. वो ऐसे ऐसे सवाल पूछते हैं जिनका लेना देना नहीं कुछ. This is how it started in the Garden of Eden to that woman. देखिए ये बाग अदन में जो हवा के साथ शुरू हुआ है. Because he wanted to give her some extra knowledge which was not required for her salvation. वो देखिए शैतान ने हवा को ज्यादा ज्ञान देने की कोशिश की जो कि उसके लिए कोई लाजमी जरूरी नहीं था. And when she received that extra knowledge, then she was deceived. देखिए जब ही उसने ज्यादा ज्ञान लिया हवा ने तभी वो भरमाई गई. That's why today also, brethren, if we take any extra knowledge or wisdom from an external source, we have to be very careful. If it does not go with the Word of God, we must reject it. इसलिए मेरे प्यारे भाई और बहनों हमें भी इस बात के ऊपर ध्यान सचेत रहना है कि जो भी ज्ञान हम दाएं बाएं से लेते हैं एक्स्ट्रा ज्ञान अगर उसका कलाम से कुछ लेना देना नहीं है तो हमें जरूरत नहीं है. We should be very, very careful. हमें बहुत बहुत ही सचेत रहना है. Now we will read few verses here and then we will finish. आइए हम इसके बाद थोड़ी सी प्रभु की आयतें पढ़ेंगे उसके बाद हम सभा समाप्त करेंगे. We know that external wisdom or the wisdom that comes from a man is not good for us. It will never connect us to God. It will never be responsible for our salvation. देखिए हम जानते हैं जो ज्ञान बाहर से आता है मनुष्यों की तरफ से आता है उसका हमारे उद्धार से हमारी मुक्ति से कोई लेना देना नहीं है. We are reading 1 Corinthians chapter 2 few verses. हम पहला कुरिन्थियों खोल रहे हैं और कुछ आयतें पढ़ने जा रहे हैं पहला कुरिन्थियों से. 1 Corinthians chapter 2 पहला कुरिन्थियों और उसका दो अध्याय.
and we will read verses 1, 2 and 3. हम पहला कुरिन्थियों 2 अध्याय और उसकी 1 आयत से लेकर हम 3 आयत तक पढ़ेंगे. Now here Paul is talking to Christians. यहाँ संत पुलुस जो है वो मसीहों से बात कर रहा है, लिख रहा है. And we know Paul was the messenger of the first church age, and he was the chosen apostle of Jesus Christ. हम जानते हैं संत पुलुस जो था वो पहली कलीसिया का दूत था, परमेश्वर की तरफ से चुना हुआ सेवक था, प्रेरित था. And he is telling in verse 1, and I, brethren, when I came to you, I did not come with excellence of speech or of the wisdom declaring to you the testimony of God. वो कहता है दो आयत की एक में, हे भाइयों, जब मैं परमेश्वर का भेद सुनाता हुआ तुम्हारे पास आया तो शब्दों या ज्ञान की उत्तमता के साथ नहीं आया. Verse 2, for I determined not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified. क्योंकि मैंने ये ठान लिया था कि तुम्हारे बीच में यीशु मसीह बल्कि क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह को छोड़कर और किसी बात को ना जानूं. And verse 4, and my speech and my preaching were not with persuasive words of human wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power. चौथी आयत, और मेरे वचन और मेरे प्रचार में ज्ञान की लुभाने वाली बातें नहीं परंतु आत्मा और सामर्थ का प्रमाण था. And in the third verse he also says that he came to them in weakness in fear and much trembling. और तीन आयत में देखिए वो कहता है मैं निर्बलता और भय के साथ और बहुत थरथराता हुआ तुम्हारे साथ रहा. In verse 5 he says, पांच आयत में वो कहता है, Your faith should not be in the wisdom of men, but in the power of God. पांच आयत में वो कहता है, इसलिए कि तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ज्ञान पर नहीं परंतु परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर हो. Now he is trying to explain the word wisdom. अब देखिए यहाँ पर वो बुद्धि के शब्द को बयान कर रहा है. Now some people can argue that Does God not want us to become wise? Does He not want to give us any wisdom? कुछ लोग बहस करते हैं कि क्या परमेश्वर नहीं चाहता कि हम जो हैं प्रभु के लोग जो हैं ज्ञानवान हो, बुद्धिमान हो. Now listen what He says in verse 6 here. और देखिए वो 6 आयत में क्या कह रहा है. However we speak wisdom among those who are mature, yet not the wisdom of this age, not of the rulers of this age. We are coming to nothing. फिर भी सिद्ध लोगों में हम ज्ञान सुनाते हैं परंतु इस संसार का और इस संसार के नाश होने वाले हाकिमों का ज्ञान नहीं है. आमीन. So now he is telling them, although we talk godly wisdom to you, but that wisdom is not the wisdom of the learned people of this world. और देखिए वो क्या कह रहा है कि हम सिद्ध लोगों को ज्ञान जो सुनाते हैं पर इस संसार के नाश होने वालों का हाकिमों का ज्ञान नहीं है. And he goes further to explain. और देखिए वो किस तरह बयान करता है. But we know in verse 7, but we know the wisdom of God in a mystery, the hidden wisdom which God ordained before the ages for our glory. सात आयत, परंतु हम परमेश्वर का वह गुप्त ज्ञान भेद की रीति पर बताते हैं जिसे परमेश्वर ने सनातन से हमारी महिमा के लिए ठहराया है. Now here he is trying to say, he is trying to differentiate, distinguish between the wisdom which comes from God and the wisdom which comes from devil. अब देखिए यहाँ पे संत पुलुस जो है वो किस तरह से समझाने की कोशिश कर रहा है कि एक बुद्धि जो है वो परमेश्वर की तरफ से आती है और एक बुद्धि जो है शैतान की तरफ से आती है. But the wisdom which comes from God, it is coming with power. अब जो कह रहा है कि जो बुद्धि परमेश्वर की तरफ से आती है उसमें सामर्थ्य भी होती है. Which power is talking about? वो किस ताकत की बात कर रहा है? That is the support of the Holy Spirit. वो पवित्र आत्मा की सहायता की भी बात कर रहा है. Holy Spirit is that power, that energy. पवित्र आत्मा जो है वो ताकत है, वो एनर्जी है. And when a person who hears the language of the Holy Spirit, who hears the voice of the Holy Spirit, he understands that wisdom.
जो भी व्यक्ति पवित्र आत्मा को सुनता है, पवित्र आत्मा को कानों से सुनता है, वही वही जो है वो इस बुद्धि को, वचन को समझता है। He is making it clear that everybody will not understand the mystery of heaven, the wisdom of heaven. इसीलिए वो कह रहा है कि हर एक व्यक्ति जो है वो स्वर्ग का प्रकाश, स्वर्ग जो प्रकाश है, बुद्धि है, वो नहीं पा सकता। He said in verse 6 that we, no, in verse 7 he says, we talk the wisdom of God in a mystery. वो कह रहा है 7 आयत में हम परमेश्वर का वह गुप्त ज्ञान वेद की रीति पर बताते हैं। So it is a mystery for rest of the world. देखिए बाकी दुनिया के लिए ये भेद है। But for the children of God, for the believers, those who are predestinated, see, they will understand that this mystery will be revealed and become a, they will, it will make them wise. और देखिए जो परमेश्वर के बच्चे हैं, परमेश्वर के लोग हैं, जगत की उत्पत्ति से पहले चुने हुए हैं, वह जानते हैं, जो जानते हैं कि ये परमेश्वर की बुद्धि, परमेश्वर का भेद जो है वो क्या है ज्ञान। But the people of this world will not understand this mystery. लेकिन ये दुनिया के लोग जो है वो इस भेद को नहीं समझेंगे। Because it is not supported by the revelation of the Holy Ghost. क्योंकि जो है उनके लिए ये ज्ञान जो है भेद है, पवित्र आत्मा के सामर्थ्य के साथ नहीं है। Because the mystery of God must be revealed, mystery of the God godliness must be revealed by Holy Ghost, through Holy Ghost. क्योंकि परमेश्वर का भेद जो है वो पवित्र आत्मा के द्वारा ही खुलता है। And wisdom of the world is not supported by Holy Ghost. और देखिए दुनिया की जो ज्ञान है वो परमेश्वर के साथ नहीं मेल खाएगा। So the person will not be deceived, the person will not be in danger because one who is guided by the Holy Ghost, he will not get into the danger of the world. देखिए जो भाई व्यक्ति पवित्र आत्मा के द्वारा चलाए चलता है, समझाए चलता है, वो कभी भी मुश्किल मुसीबतों में नहीं जा सकता। And he declares in verse number 8 that the rulers of this world, those who give you the worldly wisdom. और देखिए वो 8 आयत में ये बता रहा है कि जिसे इस संसार के हाकिमों में से किसी ने नहीं जाना, क्योंकि यदि वे जानते तो प्रभु को क्रूस पर ना चढ़ाते। Yes, because the wisdom of this world will not know, will not make us understand the mystery of the godliness or mystery of heaven. तो दुनियावी ज्ञान जो है, दुनियावी बुद्धि है, वो हमें कभी भी परमेश्वर के भेद को कभी नहीं समझाएगी। We can understand discussion, we can understand logic, we can understand the world, we can understand technology, but we will not understand God. लेकिन देखिए हम दुनियावी बुद्धि से बहुत सारी साइंस को समझेंगे, दुनियावी ज्ञान को समझेंगे, बहुत सारे वेदों को समझेंगे, लेकिन हम परमेश्वर को नहीं समझ सकते। He is giving one example here. और देखिए वहाँ पे एक उदाहरण दी गई है। How many wise people, how many wise kings, and how many Pharisees, and how many great men of God, claiming to be great men of God, they were examining Jesus. अब देखिए बहुत सारे दुनिया के महान व्यक्ति, दुनिया के महान राजा, दुनिया के महान विश्वासी जो थे, उन्होंने कितना परमेश्वर को जाना। They all, according to them, they were full of wisdom. वो उनके मुताबिक वो बुद्धि से भरे हुए लोग थे। But they were zero in the wisdom from God. लेकिन वो परमेश्वर के दे हुई बुद्धि के मुताबिक जीरो थे। Because the part of the Holy Ghost, the part of the wisdom of godliness was missing there, because it was a mystery for them which was not revealed to them. देखिए क्योंकि इस बाइबल का महत्वपूर्ण जो भेद था वो उनसे जो है दूर रहा, उन पर नहीं खुला, परमेश्वर का भेद जो था उन पर नहीं खुला। If it was revealed to them, if they had known the godly wisdom, they would never crucify Jesus Christ. अगर वो उनके पास परमेश्वर की दी हुई या भेद परमेश्वर की दी हुई समझ होती, तो वो कभी भी प्रभु को सलीब पर न चढ़ाते। Then they would know he is the Messiah we have been waiting for. तब वो जान जाते कि यही वो मसीहा है जिसका हम इंतजार कर रहे हैं। But because they were not declared, they did not receive the godly wisdom, so they were in blindness. क्योंकि उन्होंने परमेश्वर के ज्ञान को, परमेश्वर की समझ को नहीं कबूल किया, इसलिए वो because they were depending on the wisdom of the rulers of the world. लेकिन वो दुनियावी शासकों की अकल बुद्धि पर जो थे वो उस पे ही डिपेंड रहे। But if they had believed what the prophets prophesied in the Old Testament and then things were completing,
and if they had only believed, then they would, it would have been revealed to them. अगर वो देखिए विश्वास करते जो पुराने नियम में उनके नबियों ने जो भविष्यवाणियां की थी, अगर वो उस पर विश्वास करते तो उन पर ये चीजें खुल जानी थी. As long as Eve had her own faith and she believed in the word of God, she had not fallen. और देखिए जब तक हवा ने भी परमेश्वर पे विश्वास रखा तब तक वो नहीं गिरी थी. She was not deceived or beguiled. और देखिए वो तब धोखा नहीं खाई थी. But the moment she believed the wisdom coming from devil, जब वो देखिए सर्प और शैतान के द्वारा जो बुद्धि आई थी, जब उसने उस पर विश्वास किया, devil gave her like a special wisdom that you will not die and you will not die because you will become like God. देखिए शैतान ने उसे अपनी बुद्धि दे दी और हवा ने एक बाहर की नई बुद्धि पाली कि अगर मैं ये जान जाऊंगी खा लूंगी तो मैं नहीं मरूंगी, एक्स्ट्रा प्रकाश. And then she was also convinced that she will become like God and she will know how much God knows. और देखिए वो पता था कि अगर मैं ये खा लूंगी तो मैं परमेश्वर के तुल्य हो जाऊंगी और वो जानती थी कि परमेश्वर कौन है. And devil also gave her an indication, the moment you eat this your eyes will be opened. और देखिए शैतान ने भी उसे एक चिन्ह दे दिया कि अगर तुम ये खाओगी तो तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी. And without going into the details, we all know the truth that what happened when their eyes were opened, why their eyes were opened. और हम ज्यादा गहराई में नहीं जाएंगे और हम सभी जानते हैं कि वहाँ पर कौन सी आंखें खुली थी और वहाँ पर क्या हुआ, ये हम सब जानते हैं. Bible has got number of examples and illustrations when the people of God, sincere people of God, as long as they believe the promise, as long as they had faith in the word of God, they were not deceived. बाइबल हमें बता रही है कि अगर हम परमेश्वर के वचन पर विश्वास रखेंगे, जैसे जैसे हम परमेश्वर पर विश्वास रखेंगे आगे बढ़ेंगे, परमेश्वर ये चीजें हम पर खोलता है. And if we get trapped into the wisdom of this world, then we will be deceived. जब हम इस दुनिया की बुद्धि पर, दुनिया के ज्ञान पर विश्वास करेंगे, हम तभी धोखे में आएंगे, गिरेंगे. Today many people in the name of Christianity, many people in the name of following the Lord Jesus, they are deceived. बात देखिए बहुत सारे लोग जो हैं मसीह कहलाते हैं, यीशु मसीह के कहलाते हैं, वो बरगलाए गए हैं. देखिए Because devil has entered those churches. देखिए हम जानते हैं कि शैतान उन चर्चों में दाखिल हो चुका है, भरमाए. Devil has appointed his own agents as his own pastors and elders in those churches, his own people. देखिए शैतान ने भी अपने पास्टर और अपने एल्डर्स जो हैं वो चर्च में ठहरा दिए हुए हैं. They are all carrying the same Bible. वो देखिए वो भी उसी बाइबल को लेकर निकले हुए हैं. They are all reading the same verses that we read. वो भी वही आयतें पढ़ रहे हैं जो हम पढ़ते हैं. But devil is interpreting those verses in a different twisted form. लेकिन वो शैतान क्या करता है, उन आयतों को तोड़ मरोड़ के उसको घुमा देता है दूसरी ओर. So that is why those churches believe slightly differently from each other. इसीलिए वो देखिए चर्चे आप देखते हैं वो एक दूसरे से थोड़ा बहुत जो है अलग अलग विश्वास रखते हैं एक दूसरे से. Their reference book is the one Bible. उनकी दो देखिए बताने वाला जो पवित्र शास्त्र है वो बाइबल एक ही है. Their reference God is Jesus Christ. उन्होंने प्रभु यीशु मसीह से ही उदाहरण लेते हैं. But their teachings and practices are different. लेकिन उनकी शिक्षाएं जो हैं, वो कार्य हैं, वो एक दूसरे से अलग हैं. But we thank God. पर हम प्रभु का धन्यवाद करते हैं. Those who are predestinated in his program by his foreknowledge. परमेश्वर ने जो जगत की उत्पत्ति से पहले चुने हुए हैं, ठहराए हुए हैं अपनी योजना के मुताबिक. They are the people. They will know the truth. They will not go for the wisdom of this world. On them the mystery of God will be revealed. वो लोग जो है भरमाए नहीं जाएंगे, वो परमेश्वर की बुद्धि, परमेश्वर का भेद पाए हुए लोग हैं, वो नहीं जो है गड़बड़ में जाएंगे. Brethren, we have to keep on guarding our salvation day and night. मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हमें दिन रात अपने उद्धार के लिए तैयार रहना, डरते कांपते रहना है. Having believed in the word of God, it is very good
परमेश्वर के वचन पर जो विश्वास रखते हैं ये बहुत अच्छी चीज है। Having repented is very good. और अपनी पापों की तोबा करते हैं अच्छी चीज है। Having confessed by our mouth in the name of Lord is very good. अपने मुंह से हम प्रभु का अंगीकार करते हैं अच्छी चीज है। Having been baptized in the name of Lord Jesus Christ is very good. प्रभु यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लेते हैं अच्छी चीज है। Having been added to the body of Christ is a blessing. और देखिए प्रभु के वचन पे प्रभु पे विश्वास रखते हैं अच्छी चीज है। But this is the first stage of our salvation. ये तो मेरे प्यारे भाइयों एक पहला पायदान है उद्धार मुक्ति की ओर। This is the beginning of the new life of after the new birth. और ये तो एक नए जीवन के बाद पहला पड़ाव है जो पार किया है। We are born as a child in the family of God. हम प्रभु यीशु मसीह के बीच में आत्मिक तौर पर बच्चे की तौर पर पैदा हुए हैं। But we are very much prone to the attacks of devil every day. रोज हम शैतान के तीरों का और शैतान के हमलों का सामना करते हैं। Our justification has just finished. हमारा जो है अभी न्याय जो है खत्म होना है अभी हमारी our sins have been forgiven. हमारे पाप जो है माफ हो गए हैं। But our stage of sanctification begins now. हमारी अभी पवित्रता का जो पड़ाव है अभी चल रहा है। It continues till we are in this world. जब तक हम इस संसार में हैं हमारे पवित्रता का जो हिस्सा है वो चल रहा है। This is the most dangerous part of our life, brethren. ये हमारी जीवन का सबसे ही खतरनाक हिस्सा है पवित्रता। This is the most sensitive area where we have to be more careful. ये बहुत ही नाजुक पीरियड है हमारी जिंदगियों का जो पवित्रता का पीरियड है हमारा। We don't know how long or short this period is. हम नहीं जानते ये कितना लंबा और कितना छोटा पीरियड है। The Lord may come anytime. परमेश्वर किसी भी वक्त आ सकता है। Or we may leave this world anytime. हम किसी भी वक्त जमीन छोड़ सकते हैं। We don't know these two dates and days. हम ये दो तारीखें नहीं जानते। That means the journey which is going on for sanctification. हम जानते हैं जो पवित्रता का सफर जो शुरू हुआ है। We have to be on guard, careful for this journey every moment of our life. हर पल इस चीज के ऊपर ध्यान देना है, सचेत रहना है अपनी पवित्रता पर। In this journey, the devil is also traveling with us. और इस सफर में याद रखें, शैतान भी हमारे साथ है इस सफर में। The moment we sleep, he will grab us. जब भी हम सोए नहीं, उसी वक्त हम बर्बाद हो जाएंगे। The moment our lamps will lose the Holy Ghost or oil, he will grab us. जब भी हमारे दिए जो हैं, हमारी दिए जो जल रहे हैं, अगर बुझ गए तो हम उसी वक्त खत्म हो जाएंगे। That's why this is a very, very important thing. ये बहुत बहुत जरूरी चीज है इसीलिए। We must pray to God every day that our stage of sanctification must be guarded every moment. हमें हर रोज परमेश्वर से प्रार्थना करनी है कि हमारा जो समय चल रहा है पवित्रता पवित्रकरण का वो प्रभु हमें बचा के रखे। This is running of the race. ये एक दौड़ है, दौड़ में हम। Those who will complete this race only they will get the reward. जो ये रेस पूरी करेगा वही इनाम पाएगा। Those who will abandon the sanctification half the way they will lose the reward. देखिए जो हार गए थक गए और जो धोखे में आ गए वो हार जाएंगे। We have to be on guard every moment, brother. हमें हर पल जो है वो सचेत रहना है, तैयार रहना है। And who is guarding us? और हमें कौन जो है बचा रहा है? The full armor of the word of God guards us. परमेश्वर के वचन के हथियार जो है वो हमें संभाल रहे हैं। If we are wearing the armor of the word of God on us, अगर हमने परमेश्वर के सारे हथियार बांध लिए हैं, then only the Holy Spirit guidance will keep on protecting us and we, our prayers will be heard on day-to-day basis and we will be running the race effectively. हमारी प्रार्थनाएं वो है सुनेगा, पवित्र आत्मा हमारी अगुवाई करेगा और हमारी हर वक्त सुरक्षा करेगा। Then only we will be sealed by the Holy Ghost. तब जाके हम पवित्र आत्मा की मोहर छाप लगाए हुए होंगे। Then only we become the finished work of our life. तब हमारे जीवन का कार्य खत्म होगा।
then the Lord will glorify us. तब हमें प्रभु महिमा देगा. Then the Lord will glorify us. परमेश्वर हमें महिमा देगा. We have to reach the stage of glorification, brethren. हमें उस जगह पे महिमा की जगह पे पहुंचना है भाइयों. For that we have to run this race effectively. तब हम इस दौड़ में सही तरीके से दौड़ सकते हैं, पहुंच सकते हैं. Devil will come with every corner and give us the wisdom. और देखिए शैतान हर तरफ इस दौड़ में हर जगह मिलेगा, खड़ा होगा और हमें ज्ञान देने की कोशिश करेगा. The wisdom of the world. दुनियावी ज्ञान की. But if we are seeking the wisdom from God. अगर हम परमेश्वर की ज्ञान की खोज में हैं. We have to stay with the word of God in prayer. और हम प्रार्थना के द्वारा परमेश्वर के वचन में बने रहते हैं. Then the Holy Spirit will guide us. तब पवित्र आत्मा हमारी अगुवाई करता है. Then Holy Spirit will reveal us. तब पवित्र आत्मा हम पर प्रकट करता है. And then we are in the safe zone. तब हम सुरक्षित हिस्से में जगह पे होते हैं. So staying within the zone of the Holy Ghost and on word of God is our safety. देखिए पवित्र आत्मा के अंदर रहना, पवित्र वचन के अंदर रहना ही हमारी सुरक्षा है. The life of sanctification is very important for us. हमारी जिंदगी में पवित्रकरण जो है बहुत जरूरी है. Most of the time we become very happy as soon as we get justification. देखिए हम कई बार उस पल में बहुत खुश होते हैं जब हमारे पाप माफ होते हैं. But we are very born when a child is born in our family, we are very happy. जब हमारे घरों में एक बच्चा पैदा होता है, ये उसी तरह है कि अभी तुम्हारा नया जन्म हुआ है. But when the child does not grow, we become worried. जब बच्चा आगे बढ़ नहीं रहा तो हमें फिर चिंता हो जाती है. We start taking him for treatment or doctor, worried why he is not growing. हम फिर डॉक्टरों के पास उस बच्चे को ले जाते हैं कि इसका विकास नहीं हो रहा. It's very important for the child to take the food and drink and grow very well. और ये बहुत जरूरी है उस बच्चे को अच्छी और सही खुराक मिले बढ़ने के. We want a grown up child. We want to see the grown up child, mature child. हम चाहते हैं हमारा बच्चा बड़े और मैच्योर हो, बड़ा हो, हम चाहते हैं ये. That is why our justification, brethren, we must grow in the personality and stature of Lord Jesus Christ. इसलिए मेरे प्यारे भाइयों हमें भी प्रभु यीशु मसीह में बढ़ना है और रूहानी आगे बढ़ते रहना है. Without this we cannot become perfect. Without this we cannot see God. और इसके द्वारा हम बिना इसके बिना हम परमेश्वर को नहीं देखेंगे ना ही परफेक्ट होंगे. So this is our prayer in all humility and subjection to the word of God and in love. इसलिए हमारी प्रार्थना है सबके लिए प्यार के साथ ये प्रार्थना है. May the Lord help us. परमेश्वर हमारी मदद करे. To be on guard from the wisdom of this world. और इस संसार की बुद्धि ज्ञान से हमें सुरक्षित रखे. Wisdom of this world इस दुनिया की cause us to lose our salvation. और हमें अपनी मुक्ति से ना हमें मुक्ति की मुक्ति से दूर ना ले जाए हमें. Because those words are coming from devil. और देखिए ऐसी बुद्धि जो ज्ञान है शैतान की तरफ से आता है. But wisdom of God will take us to heaven, but it needs Holy Spirit to receive that wisdom. और देखिए परमेश्वर का ज्ञान जो है बुद्धि है वो हमें उद्धार मुक्ति की तरफ ले जाता है. May God help us. God bless you all. परमेश्वर हम सब की मदद करे. And God willing, we when we go with these thoughts in during the week in our daily prayers and family prayers and all times prayers, we ask God, I don't want the wisdom of the world. I want your wisdom and the Holy Spirit. परमेश्वर हमें करे कि हर दिन हर हफ्ते और आने वाले दिनों में इस वचन को हमारे अंदर रखे और हम आगे बढ़े और रूहानी बुद्धि में बढ़े. परमेश्वर हमारी मदद सहायता करे, हम परमेश्वर में आगे बढ़े. आमीन. May God bless us all. प्रभु हम सबको आशीष दे. आमीन. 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 So now we will have a short prayer. In the short prayer we will just remember that some thanksgiving for the sickness and surgery which we have gone through. Our dear brother Jasinder's Mrs. Sister Shakuntala, God has healed her from the surgery and all, and God has protected us through this week, and God is continuing to protect us. So now we will close this meeting with the word of prayer. Brother Rajinder Masih Kushi, please. Brother Rajinder will please close the meeting with a word of prayer, please. God bless you, brother. Amen. God bless you. अम्मा प्लीज
को झुकाते हैं और प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि प्रभु हमारा बीते समय का, आज का और आने वाले समय का जीवित परमेश्वर है। यही वो राजाओं का राजा है, प्रभुओं का प्रभु है और हमारा उद्धार करता और हमारा छुटकारा करवाने वाला जीवित परमेश्वर है। प्रभु का धन्यवाद करते हैं सुंदर समय के लिए जो प्रभु के द्वारा हमें दिया गया, ताकि प्रभु का हम बहुत धन्यवाद करके उसके कलाम को अपने जीवनों में ले सके, ताकि हम उसके घर के वारिस बन सके। प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि प्रभु ने हमें पवित्र कलाम दिया, गलत नियमों से बचाया और अपने वचन का प्रकाश दिया। प्रभु का धन्यवाद करते हैं। प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि प्रभु ने हमें सही सलामत इस जमीन पे रखा, ताकि प्रभु का हम अधिक से अधिक धन्यवाद कर सके। धन्यवाद करते हैं प्रभु का सुंदर सुंदर वादों के लिए। प्रभु ने कहा जहाँ दो या तीन मेरे नाम से इकट्ठा होंगे वहां मैं मौजूद होऊंगा। प्रभु का धन्यवाद करते हैं। प्रभु ने कहा मैं तुम्हें कभी भी अनाथ नहीं छोड़ूंगा, मैं जगत के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ। तो प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि वो हमारी प्रार्थनाओं को सुनता और उसका जवाब देता है, क्योंकि प्रभु की आंखें और कान सदा धर्मी जन की दुआओं के तरफ लगे रहते हैं। प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि हमने प्रभु को नहीं चुना, बल्कि प्रभु ने कहा कि मैंने तुम्हें चुना है ताकि तुम बहुत सारा फल लेकर आओ। और जितनों ने भी प्रभु को कबूल किया है, प्रभु ने उन्हें अपनी संतान होने का अधिकार दे दिया है। धन्यवाद करते हैं प्रभु का। और हम अपने सारे गलती गुनाहों को प्रभु के आगे रखते हैं, प्रभु की हजूरी में। प्रभु हमारे सारे गलती गुनाह को माफ करना, हमें हिम्मत और ताकत देना, अकल बुद्ध का दान देना, ताकि प्रभु जी हम जब तक इस जमीन पर सदा तेरे नाम को ऊंचा करें और प्रभु जी पूरी खराई के ईमानदारी के साथ हम तेरे कलाम के अनुसार जीवन व्यतीत करें। तेरा पवित्र आत्मा प्रभु जी हमें गाइड करे। प्रभु होने दे तेरे खुदावन खुदा जितने भाई बहन है इस जूम मीटिंग में, प्रभु जी सबको आशीष बरकत देना। प्रभु जी अगर कोई बीमार है तेरे खुदावन खुदा, तो उसकी बीमारी को प्रभु जी तू हमसे बेहतर जानता है, तो उसको शिफा देने वाला परमेश्वर है। अगर किसी की जरूरत है प्रभु जी, तो अपने स्वर्गीय खजाने से उसको आशीष बरकत दे देना। तो तेरे खुदावन खुदा हम तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, शकुंतला के लिए जो प्रभु जी उसको तुमने शिफा दी। प्यारे खुदावन खुदा तो भी शिफा देने वाला भी सिर्फ तू ही परमेश्वर है। उन्हें दे वो बच्ची खुदावन खुदा तेरे कलाम में और आगे बढ़े, और खुदावन खुदा तेरे कलाम में वो आगे बढ़ती चली जाए। तेरे खुदावन खुदा उस पर दया कृपा करना। पर तेरे खुदावन खुदा तो तेरे खुदा हम तेरा धन्यवाद करते हैं आज के सुंदर वचन के लिए जो तेरा कलाम खुदावन खुदा तेरे सेवक ने सेवक के मुख से तू खुदावन बोला। उन्हें उस कलाम को हम अपने जीवन में खुदावन खुदा स्टोर करें और बहुत सारा फल लेके आए तेरे खुदावन खुदा। और आने वाले समय में भी तेरे खुदावन खुदा जितने तेरे बच्चे हैं तेरे खुदावन खुदा उनको अपनी आमद के लिए तैयार करना। उन्हें भी तेरे खुदावन खुदा हमारे दिए जलते रहे, हमारी कमरे बने, हमारा ईमान विश्वास सिर्फ तेरे खुदावन खुदा सिर्फ तुझ पर हो, और हमारा फोकस तेरे खुदावन खुदा सिर्फ तेरे कलाम की तरफ हो। तेरे को अपने कदमों में बनाए रखना प्यारे खुदावन खुदा। जो खुदावन खुदा चीजें हमारे खुदावन खुदा तेरे कलाम से दूर कर रही है, हमारे से दूर करना प्यारे खुदावन खुदा। हिम्मत और ताकत देना हमें प्यारे खुदावन। और प्यारे खुदावन खुदा अपने सेवकों को जो तेरे कलाम को पूरी खराई और ईमानदारी से दुनिया भर में दे रहे हैं प्यारे खुदावन खुदा, उनको अपने काम जलाल के लिए बहुत ज्यादा इस्तेमाल करना। खास तौर पे ब्रदर फ्रैंक, ब्रदर मैन्यूल, ब्रदर सैम, ब्रदर जकराया को बहुत सारी आशीष बरकत दे, ताकि प्यारे खुदावन खुदा बहुत सारी लोगों को तेरे गले में वो खुदावन खुदा शामिल कर पाए। और खुदा तेरे जो बच्चे ईमानदार है प्यारे खुदावन खुदा, उनको अपने आत्मिक दान वरदान देके प्रभु जी बहुत ज्यादा इस्तेमाल करना। आने वाले समय में प्यारे खुदावन खुदा हम फिर से जब भी करते हों खुदावन खुदा सिर्फ तेरे कलाम को सुने और तेरा अधिक से अधिक धन्यवाद कर पाए तेरे प्रभु।
सारे अपने बच्चों ईमानदारों के साथ होना, उनको बहुत सारी आशीष बरकत देना। प्यारे खुदा तेरा शुक्र तेरा धन्यवाद करते हैं, और प्रभु जी तेरा शुक्र तेरा धन्यवाद करते हैं। प्रभु जी हम जब भी फिर से इकट्ठा हों प्यारे खुदावन खुदा, पूरे डरते हुए कांपते हुए सिर्फ तेरे कलाम को सुने और तेरी आज्ञाओं को मानने पाए, हमारे जीवनों में सिर्फ तेरी मर्जी पूरी हो, हम भी तेरी इच्छा पूरी करने पाए। और खुदावन खुदा हमारा विश्वास है तेरे खुदावन खुदा, जो तुझसे मांगा गया तेरे खुदावन खुदा तूने हमें दे दिया है। इस सारी दुआ को मांगते हैं हम पूरे जगत के उद्धार करता प्रभु यीशु नासरी के नाम में। आमीन, आमीन, आमीन।